देखिए बेसिकली मैं फॉरेस्ट डिपार्टमेंट से हूँ और मैं चाहता था कि थोड़ा वुडन लुक घर का रहे, तो ज़्यादा मुझे लकड़ी का इस्तेमाल करना था घर पे। और इसको करने में ये सोहेब जो यहाँ पे डिजाइनर है उसने काफ़ी मदद की और इसको ठीक लुक जिस तरह से मैं चाहता था लगभग वैसा लुक मुझे मिल गया है। बहुत अच्छा फिनिश इन्होंने